कफ रोग यानी कि कफ से संबंधित कोई भी बीमारी हो, जैसे कि साइनस की समस्या हो, सर्दी की समस्या हो, बार बार जुकाम आ जाता हो, आपको गला आपका बैठ जाता है बार बार, तो आप क्या कीजिए, आप बादाम ले आइए 100 ग्राम, खांड या गुड़ या मिश्री ले आइए 50 ग्राम, काली मिर्च ले आइए 20 ग्राम, और तीनों को पीस के एक जगह पाउडर बना दीजिए। और आपको क्या करना है, उस पाउडर को 5 ग्राम रात में सोने से ठीक पहले गुनगुने दूध के साथ जो है आपको नियमित तौर पे 30 दिन लेना है। आप देखेंगे कि आपको बहुत राहत मिलेगी। 30 दिन से यदि आप चाहते हैं उतना राहत नहीं मिल रहा है तो आप आगे भी इसको बढ़ा सकते हैं।